ये हम अब बाड़ियाँ कंटोनमेंट से गुजर रहे हैं। यहाँ पे कैंट भी है, ये बाड़ियाँ का बाज़ार है। और शाबू कुछ पीछे रह गया था, इसलिए मैं कुछ देर के लिए ठहरा था। वो आ गया तो अब ठीक है, अब साथ साथ ही है वो। ये वैन वाला को मुसाफिरों के लिए स्लो चल रहा है बहुत, क्योंकि ये यहाँ पे टैक्सी चलती है, ये वैगने। ये हम बाड़ियाँ गुजर रहे हैं। गलियात शनवारी डेरा रेस्टोरेंट है ये एक। काफ़ी सीनिक ड्राइव है। अब ठंड ज़्यादा हो रही, क्योंकि हम कुछ थोड़ा सा अल्टीट्यूड हमारा ज़्यादा हो गया। ये सवार गली आ गई। यहाँ गलियात काफ़ी हैं। ये खातून जो है, इसको अपनी जान की कोई परवाह नहीं, ये सड़क पे चल रही है।